नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वृंदा सिंह, एसोसिएट प्रोफेसर होम साइंस, गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज, जोधपुर। बच्चे, आज मैं बताऊंगी हुपिंग कफ कितना खतरनाक होता है बालक के लिए। छोटे बालक जो होते हैं, नवजात शिशु होते हैं, और जिनकी उम्र 5 या 6 वर्ष तक की होती है, छोटे बालकों जिनकी उम्र 5 से 6 वर्ष के होते हैं, उनमें काली खांसी इतना भयावह रूप धारण करता है कि बालक की मृत्यु हो जाती है। तो हुपिंग कफ के बारे में आज मैं आपको डिटेल्स बताऊंगी, जो कि आपके परीक्षा के लिए नितांत आवश्यक होता है, इम्यूनाइजेशन में भी, टीकाकरण में भी, और आपके जो बच्चे यूनिवर्सिटी परीक्षा दे रहे हैं या जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी ये चैप्टर पढ़ना नितांत आवश्यक है। तो आज मैं आपको हुपिंग कफ के बारे में बताऊंगी कि हुपिंग कफ, जिसको हम काली खांसी भी कहते हैं, काली खांसी क्यों कहते हैं? कोई अगर आपसे पूछे कि काली खांसी क्यों कहा जाता है, इसको कुकर खांसी भी इसको बोलते हैं, और इसको 100 दिन वाली खांसी भी बोलते हैं, इसको परटूसिस भी बोलते हैं। तो कितने नाम हो गए इसके? देखिए, हुपिंग कफ, काली खांसी, कुकर खांसी, 100 दिन वाली खांसी और परटूसिस। अब हुपिंग कफ क्यों बोलते हैं, एक एक चीज पर हम चलते हैं। हुपिंग कफ इसको एक इसलिए बोलते हैं कि जब बच्चा खांसता है तो हुप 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 की अंदर से आवाज आती है, इसलिए इसको अंग्रेजी में इसको हुपिंग कफ बोलते हैं। हुप हुप की आवाज निकलती है, हुप हुप की आवाज निकलती है। काली खांसी इसलिए कि बच्चा खांसते खांसते उनका हालत खराब हो जाता है, उसका गाल, उसका होठ सब काला पड़ जाता है, नीला हो जाता है। बच्चे की हालत इतनी खांसी के कारण खतरनाक हो जाता है, इतनी खराब हो जाता है कि पूछो मत, इसलिए इसको काली खांसी के नाम से भी जानते हैं। इसको कुकर खांसी कहते हैं। कुकर का कहते हैं कुत्ता, डॉग। तो जैसे कुत्ता खांसता है, कुत्ता जैसे आवाज करता है, जिस तरह से कुत्ता भौंकता है, उस तरह से जब खांसी बढ़ती है बालक के, बीमारी जैसे जैसे बढ़ती है, वैसे वैसे कुत्ते के खांसने जैसी आवाज इसमें बालकों के खांसने से निकलती है। उसकी आवाज कुत्ते के खांसने की आवाज से मिलती जुलती। जैसे कुत्ता भौंकता है, तो जिस तरह से भौंकता है, वैसा ही आवाज बालक के भी मुंह से निकलता है खांसते वक्त, इसलिए इसको कुकर खांसी कहते हैं। 100 दिन वाली खांसी इसको क्यों कहते हैं? 100 डेज कफ इसलिए कहते हैं कि यह बीमारी लंबे समय तक चलता है। मतलब 2 सप्ताह 3 सप्ताह तो आम बात है, कई बार यह बीमारी 2 से 3 महीने तक भी खींच जाता है। तो आप समझ गए, अगर काली खांसी के बारे में आए तो हुपिंग कफ है, हुपिंग कफ आए तो कुकर खांसी भी इसको कहते हैं, 100 दिन वाली खांसी भी कहते हैं, और इसको परटूसिस भी कहते हैं। परटूसिस इसलिए कहते हैं कि यह रोग, हुपिंग कफ, फैलता किसके कारण है? बोर्डेटेला परटूसिस। बोर्डेटेला परटूसिस एक प्रकार का जीवाणु है। बोर्डेटेला परटूसिस एक प्रकार का बैक्टीरिया है। तो ये जो बैक्टीरिया है बोर्डेटेला परटूसिस, इसी का जो लास्ट नाम है परटूसिस, इसके हिसाब से इस रोग का नाम परटूसिस रखा गया है। तो कितने नाम हो गए? परटूसिस, हुपिंग कफ, 100 दिन वाली खांसी, काली खांसी और कुकर खांसी। अब आपको मैंने बता दिया, ये 4-5 नाम है, ये सारे हुपिंग कफ के हैं। फैलता कैसे है? तो मैंने आपको बताया, इसका फैलाने वाला जो एजेंट है, जो कारक है, वो है बैक्टीरिया, जीवाणु। क्या है इसका फैलाने वाले? बीमारी, रोग को फैलाने वाला है जीवाणु। क्या है? बैक्टीरिया है, जीवाणु है। अब बैक्टीरिया में कौन से बैक्टीरिया? बोर्डेटेला परटूसिस। और दूसरा है, 2 प्रकार के बोर्डेटेला प्रजाति के जीवाणु हैं, वो रोग को फैला रहे हैं। पहला बोर्डेटेला परटूसिस और दूसरा है बोर्डेटेला पैरा परटूसिस। समझ गए? अब इसका इंक्यूबेशन पीरियड देखो कितना होता है। ये मैंने पहले भी बताया था, पिछले वीडियो में बताया था कि इंक्यूबेशन पीरियड किसको कहते हैं। व्हाट डू यू मीन बाय इंक्यूबेशन पीरियड? अब आज मैं नहीं बताऊंगी, आप पिछले वीडियो में जाकर के देख सकते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड इसका 7 से 14 दिन होता है, मतलब 1 सप्ताह से 2 सप्ताह। अर्थ इसका मतलब यह हुआ कि रोगी व्यक्ति के शरीर में जीवाणु पहुंच गया है। और ये जो रोग होता है हुपिंग कफ, ये वायुवाहित रोग है, श्वसन संबंधी रोग है, एयर से फैलने वाला रोग है, हवा से फैलने वाला रोग है, वायु से फैलने वाला रोग है। समझ गए बात को?
हुपिंग कफ आपके फैलने वाला रोग कैसे है? सांस संबंधी रोग है, श्वसन संबंधी रोग इसको कह सकते हो। आप हवा से फैलने वाला इसको रोग कह सकते हो, वायु से फैलने वाला रोग कह सकते हो। तो ये रोग जो है सांस के माध्यम से फैलता है। तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है 7 से 14 दिन, 1 सप्ताह से 2 सप्ताह, और कई बार 4 दिन से 21 दिन, मतलब आपके मतलब 1 वीक पहले से लेकर के 3 वीक तक, और कई बार तो 42 दिन तक इसका इंक्यूबेशन पीरियड रहता है। मतलब इसके जीवाणु व्यक्ति के शरीर में, रोगी बालक के शरीर में पहुंच करके इतने दिन तक वो चुपचाप रहता है बैठा हुआ, और धीरे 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 रोग फैलाने का काम करता है। समझ गए बात को? इसके बाद आता है इन्फेक्शन पीरियड। ये भी आपको नहीं बताऊंगी व्हाट इज इन्फेक्शन पीरियड, आप जानते हो। इन्फेक्शन पीरियड किसको कहते हैं, संक्रमण काल किसको कहते हैं, ये मैंने डिटेल्स बताई है और आपको डिफाइन भी किया है। तो ये जो होता है सिम्टम्स शुरू होने से 6 दिन पहले से लेकर के 3 सप्ताह तक। सिम्टम्स मीन्स लक्षण। जब बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस बालक के श्वास मार्ग में पहुंच करके उसके फेफड़े तक पहुंच जाता है, और जब उसका लक्षण शुरू होता है, तो लक्षण शुरू होने से 6 दिन पहले से लेकर के 3 सप्ताह तक इसका इन्फेक्शन पीरियड है। अब आप समझ गए। और जब तक इसका टीका विकसित नहीं हुआ था, डीपीटी का टीका है ना, टीका जब तक विकसित नहीं हुआ था डीपीटी का और डी टाइप का, तब समूचे विश्व में काफी लोग जो है इस रोग से पीड़ित होते थे। काफी बच्चा बीमार होकर मर जाता था। डीपीटी का टीका और डी टाइप का टीका प्रारंभ होने से पहले बालक की मृत्यु बहुत हो जाती। प्रतिवर्ष लगभग 2.5 से 2.25 और 3 लाख तक बालकों की मृत्यु हो जाती थी। और जब से डीपीटी का टीका विकसित हुआ, डी टाइप का टीका विकसित हुआ, तब इस रोग पर काफी काबू पाया गया। आज आप देखते हो छोटे बालकों को इम्यूनाइजेशन टीकाकरण करवाते हैं तो डीपीटी का टीका लगाते हैं। डीपीटी का टीका लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है? डी से होता है डिप्थेरिया, पी से होता है पर्ट्यूसिस और टी से होता है टेटनस। समझ गए बात को? टीका कौन सी लगाई जाती है? डीपीटी का। तो जब से डीपीटी का टीका लगाया गया है बालकों को, तब से आप देखोगे कि काफी हद तक इस रोग पर काबू पाया जा सका है। बालक को अब जैसे बालक पैदा होता है, आप देखते हो बीसीजी का टीका लगा देते हैं जन्म के तुरंत बाद, ताकि उसको जो क्षय रोग है, टीबी है, वो ना फैले। इसके बाद डीपीटी का टीका उनको लगाया जाता है। डिप्थेरिया, डी से डिप्थेरिया, पी से पर्ट्यूसिस और टी से टिटनस। फिर पोलियो की खुराक आप जानते हो, सुनते हो, इनके टीके लगाए जाते हैं। तो जो पर्ट्यूसिस का टीका लगाया जाता है, वह टीका बालकों को 1.5 माह से 9 माह के बीच में लगाया जाता है। जब बालक 1.5 माह का हो जाता है, जब बालक की अवस्था 1.5 माह की हो जाती है, तब से लेकर के 1.5 माह से लेकर के 9 माह के बीच इनके टीके लगाए जाते हैं बालक के। और लगाने से क्या होता है, जब बालक के टीके लगते हैं तो जो पर्ट्यूसिस वाला बैक्टीरिया है, उसके प्रति बालक में रोग रोधक क्षमता उत्पन्न हो जाती है और बालक अब हुपिंग कफ से परेशान नहीं होता, वो बीमारी उसको नहीं होती है। और जो 1.5 माह से टीका लगाया जाता है, तो 3 टीका लगाए जाते हैं। कितने टीके लगते हैं? 3 टीका। और प्रत्येक टीके के बीच में 1 माह का अंतराल रखा जाता है। कितने माह का? 1 माह का अंतराल रखा जाता है प्रत्येक टीके के बीच में। जैसे पहला टीका अगर बालक को 1.5 माह में लगा, तो दूसरा टीका उनको 2.5 माह में लगता है, और तीसरा टीका उसको 3.5 माह में लगा दिया जाता है। और ये कब? मतलब 1.5 माह से लेकर के 9 माह के बीच में डीपीटी का टीका लगाना अनिवार्य होता है। और आज आप देखते हो, जैसे ही बालक शिशु जन्म लेता है, अस्पताल में जन्म लेता है, या आप देखते हो कि प्राइवेट हॉस्पिटल हो या गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, तुरंत उसका इम्यूनाइजेशन चार्ट दे दिया जाता है मदर को, है ना। टीकाकरण चार्ट दिया जाता है कि आपके बालक के कौन कौन से टीके लगवाने हैं और कब कब लगवाने हैं। इसके लिए दाई, नर्स जो भी आती है, वो टीका लगाने का काम करती है। समझ गए बात को? इसके बाद बूस्टर डोज।
बूस्टर डोज, इतने से भी वो इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती 9 महीने के बाद। ऐसा मत सोचना कि बालकों को हमने लगा दिया टीका, अब हमारे बच्चे को परट्यूसिस तो बीमारी होगी ही नहीं, व्होपिंग कफ होगी ही नहीं। तो फिर उसको बूस्टर डोज लगाया जाता है। बूस्टर डोज दिया जाता है कितना? 1.5 वर्ष से 2 वर्ष के बीच में 2 वर्ष के बीच में बालक को एक बूस्टर डोज डीपीटी का दिया जाता है। और तीसरा डोज जो है, सेकेंड बूस्टर डोज, ये फर्स्ट बूस्टर डोज हुआ है ना, और सेकेंड बूस्टर डोज आपके 5 वर्ष में बालकों को दिया जाता है। मतलब डीपीटी का जो टीका है, आप देखते हो डिप्थेरिया, परट्यूसिस और टेटनस, इनके टीके बालकों को लगाना अनिवार्य होता है, अन्यथा आपका जो नवजात शिशु है वह वातावरण में इतने सारे, जो वायु में इतने सारे, धूल में इतने सारे जो वायरस हैं, जो बैक्टीरिया है, इससे संक्रमित हो जाते हैं और उनका शरीर बिल्कुल कोमल होता है, नाजुक होता है, उनके शरीर में इतनी क्षमता नहीं होती, बॉडी में इतना नहीं होती है कि उन जीवाणुओं से वो लड़ सकें और वो रोगों से बच सकें। इसलिए टीकाकरण करवाना बच्चों को अनिवार्य होता है। बूस्टर डोज के लिए बारे में मैंने आपको बता दिया। अब ये देखो, ये फैलता कैसे है, कैसे फैलता है बीमारी, ये मैंने आपको बताया, हवा से फैलता है, सांस संबंधी रोग है। फैलता कैसे है? वायु से, हवा से फैलता है। कैसा रोग है? सांस संबंधी रोग है। क्या होता है इस स्थिति में कि जब भी कोई व्यक्ति, रोगी व्यक्ति खांसता है, छींकता है, बोलता है या थूकता है, तो उसके बोलने, खांसने, छींकने और थूकने से लाखों करोड़ों की संख्या में उसके अंदर जो जीवाणु है वह वातावरण में फैल जाता है। और उस वातावरण में कोई भी व्यक्ति, कोई भी छोटा बालक सांस अगर लेता है तो वो सांस, वो हवा के माध्यम से, हवा में वो सारे फैल जाते हैं, है ना, बिखर जाते हैं फैल करके इस तरह से। और जब भी कोई व्यक्ति, जब भी कोई बालक उस हवा में सांस लेता है तो फिर वो जीवाणु, जो बोर्डेटेला परट्यूसिस है, उसके जीवाणु उस बालक के शरीर के भीतर प्रवेश कर जाता है। प्रवेश कैसे करता है? सांस संबंधी बीमारी है तो नाक के माध्यम से, नाक से गया आपका ट्रैकिया में, जिसको कहते हैं श्वास नली, श्वास नली में चला गया, और श्वास नली में जाकर के फिर पहुंच जाता है फेफड़ों में, पहुंच जाता है। और फेफड़ों में पहुंच करके, फेफड़ों के जो आपके वायु कोष हैं, इस तरह के है ना, छोटे छोटे वायु कोष हैं, इन पर जाकर के परट्यूसिस, ये जो परट्यूसिस है, बोर्डेटेला परट्यूसिस, इसके जीवाणु, इसके जो बाहरी छेद है, बाहरी आवरण है, इसको ये खत्म कर देता है, नष्ट कर देता है। बाहरी आवरण को ये नष्ट कर देता है और नष्ट करने के बाद यहां पर घाव कर देता है। तो जब बालक खांसता है, ये वहां पहुंच करके क्या करता है? पहले मैंने बताया जो वायु कोष है ना, फेफड़ों के भीतर जो वायु कोष छोटे छोटे होते हैं, जहां पर आपके वायु का आवागमन होता है, मतलब आदान प्रदान होता है, ऑक्सीजन लिए जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़े जाते हैं, तो इसी सेल को ये खत्म कर देता है, इसी कोशिकाओं को नष्ट कर देता है। तो जब कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं तो फेफड़ा कैसे काम करेगा? काम नहीं करता है ना, तो सांस लेने और छोड़ने की जो प्रक्रिया होती है वो बाधित होती है और बार बार बच्चों को खांसी आती है। इसके लक्षण क्या है? अब लक्षण देखते। फैलता कैसे? आपको पता चल गया, हवा से फैल रहा है, सांस संबंधी बीमारी है, नाक के माध्यम से गया श्वास नली में, श्वास नली से चला गया फेफड़े में, फेफड़े हमारे जो है ना, फेफड़े 2 होते हैं संख्या में, और फेफड़ों के भीतर है वायु कोष। इन वायु कोषों के जो बाहरी आवरण है, इसको ये छेद कर देता है, खा जाता है, खत्म कर देता है, और वहां पर घाव उत्पन्न हो जाता है। तो जब वायु कोषों को इसने अपने चपेटे में ले लेता है, अपने शिकंजे में ले लेता है, उसको नुकसान करता है, तो जो होता है, हमारी जो सांस लेने की प्रक्रिया होती है वो बाधित होती है। ऑक्सीजन का, शुद्ध हवा का जाना और अशुद्ध हवा का
बाहर निकलना वो बाधित हो जाता है। अब लक्षण देखते हैं कि लक्षण क्या है इसका। लक्षण क्या है, कैसे पता चलेगा कि हमारा बालक जो है सो आपका काली खांसी से पीड़ित है। तो पहला लक्षण क्या होता है बालक में, सर्दी जुकाम बुखार। सामान्य से लोग होता है सर्दी जुकाम और सामान्य सा बुखार हो जाता है। माता क्या सोचती है, छोटा बालक है जी, सर्दी जुकाम बुखार हो गया, ध्यान नहीं देती है। जब ध्यान नहीं देती है तो बुखार अगर उस समय आप कंट्रोल नहीं करते हो, नहीं देखते हो, डॉक्टर से नहीं दिखाते हो, तो इस स्थिति में देखते हो कि बुखार जो है बढ़ करके 102 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बढ़ जाता है। और छोटा बच्चा का अगर इतना बुखार होगा तो अब माँ घबराती है कि अरे भाई डॉक्टर साहब के पास ले जाना है, डॉक्टर साहब के पास दिखाना है। तो ये सामान्य सी बुखार हो जाती है, पहले सर्दी जुकाम बुखार, उसके बाद आ जाता है बुखार तेज हो जाता है। और इसके बाद भी अगर डॉक्टर से नहीं दिखाया गया तो विदिन 1 वीक या 2 वीक बच्चे इतने कमजोर हो जाते हैं और उनको खांसी आने लगती है, खांसी आने लगती है, कफ होने लगता है। और कई बार कफ जो होता है वो वेट कफ नहीं होता है, गीला कफ नहीं होता है, बल्कि ये ड्राई कफ हो जाता है, सूखी खांसी हो जाती है, ड्राई कफ हो जाता है। और ड्राई कफ जब होता है तो बालक की हालत बहुत खराब हो जाती है। बालक की खांसते खांसते आंख जो है ना लाल हो जाता है। और आंखों का जो कंजक्टाइवा है, आंखों की कंजक्टाइवा है ना, आंख का जो कंजक्टाइवा है सफेद वाला पार्ट, उसमें रक्त स्राव होने लगता है, ब्लीडिंग होने लगता है भीतर ही भीतर। मतलब इतना बालक खांसता है कि आंख, बालक तो छोटा सा होता है, नाजुक होता है, उसमें ताकतें भी कितनी है, और बीमारी पकड़ गया तो फिर बच्चा जब खांसता है तो उसकी आंखें लाल हो जाती हैं। ऐसे अपन भी खांसते देखते हो ना, मुंह हो जाता है लाल, आंखें लाल हो जाती हैं, और फिर उसका होठ हो जाता है नीला, गाल हो जाता है नीला बालक का खांसते खांसते। और खांसते समय बालक की हुप हुप की आवाज निकलने लगती है, और जैसे कुत्ता भौंकता है उस तरह से बालक के खांसने से आवाज निकलती है ना। बुखार आ जाता है, और जब बुखार आएगा तो देखो बच्चा खाना नहीं खाएगा तो भूख लगना बंद हो जाता है, बालक का भूख नहीं लगती है, बालक कुछ खाता नहीं है, पीता नहीं है, चिड़चिड़ा हो जाता है, बेचैनी हो जाती है, रोने लगता है। यही करेगा ना बालक, और क्या कर सकता है ना। और जब बच्चा बहुत ज्यादा खांसता है तो किस पर जोर पड़ता है, लंग्स पर जोर पड़ता है, उसके फेफड़े पर जोर पड़ता है, और पसलियों पर जोर पड़ता है। अपन खांसते तो देखते हो ना, पसलियां दुखने लगती हैं, तो उनकी पसलियों पर जोर पड़ने लगता है, रीब्स पर जोर पड़ने लगता है, और रीब्स की हड्डियां जो है सो टूट जाती हैं। क्या हो जाती हैं, टूट जाती हैं, ब्रोकन हो जाती हैं। और जो आपको मैंने बताया, जो आपका लंग्स है, लंग्स के जो आच्छाद करने वाले जो बाहरी आवरण होता है, जिसको हम प्ल्यूरा कहते हैं, फुफ्सावरण हिंदी में बोलते हैं, अंग्रेजी में उसको प्ल्यूरा बोलते हैं। इतना बच्चा खांसने लगता है कि ये जो प्ल्यूरा है वो भी डैमेज हो जाता है, मतलब लंग्स उसकी बिल्कुल खराब हो जाती है। और जब सोचो कि लंग्स खराब हो जाएगा, जो कि हमारा जीवनावश्यक पार्ट है, वो अगर डैमेज हो जाएगा तो व्यक्ति की डेथ निश्चित तौर पर हो जाती है। इस तरह से अगर आप ध्यान नहीं देते हो बालकों के स्वास्थ्य पर तो बालक की मृत्यु हो जाती है। अब ये देखना है, लक्षण हो गया। और इसके बाद अब देखो इसके बचाव के क्या उपाय हैं, कैसे बचाओगे आप बालक को, बचाव के उपाय क्या है, प्रिवेंटिव मेजर्स क्या होना चाहिए, कैसे बचाओगे बालक को। तो पहला काम तो यह है कि बालक को आप डीपीटी का टीका लगा दो, जिससे कि परटूसिस वाला जो बीमारी है उस पर कंट्रोल किया जा सके। दूसरा, अगर खुदान खास्ते किसी बालक को काली खांसी हो भी गया है ना, तो उस बालक को आप अन्य स्वस्थ बालकों से दूर रखो, भीड़ भाड़ एरिया में उसको मत जाने दो। बालक अगर स्कूल जाता है, 3-4 साल का है, 5 साल का स्कूल जाता है, तो स्कूल भेजना बंद कर दो, थोड़े दिन स्कूल मत भेजो, 2-3 सप्ताह तक। अगर आप स्कूल भेजते हो तो ये छूत वाली बीमारी है, संक्रामक बीमारी है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, एक बालक से दूसरे बालक में फैलेगा तो पूरा भीड़ को ये बालक अपने चपेटे में ले लेगा। तो बालक को आप मेला मत ले जाओ, भीड़ भाड़ स्थान में मत ले जाओ, बाजार मत ले जाओ, दूसरे बालकों के साथ खेलने मत दो, पार्क में मत घुमाने ले जाओ, तो जब तक वो बालक ठीक नहीं हो जाए, क्योंकि रोग ठीक होने के पश्चात भी रोग के जीवाणु है ना, जब वो सांस लेता है तो उसके माध्यम से दूसरे वातावरण में फैलते रहता है। और जो बालक के जो कपड़े हैं, वस्त्र है, तौलिया है, रुमाल है, बर्तन है, गिलास है, जो कुछ भी जिसका यूज बालक लेता है, खिलौना यूज में लेता है, पढ़ने लिखने के लिए पेंसिल या बैग, बुक्स लेता है,
कॉपी लेता है, उन सबको भी संक्रमित करके रखो। अभी संक्रमित करने के तरीके मैंने बताए थे, फिजिकल मेथड से कर सकते हैं, केमिकल मेथड से कर सकते हैं और प्राकृतिक मेथड से करते हैं। तो इस तरह से आज मैंने आपको हुपिंग कफ बताया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप प्लीज शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जाने की दो इजाजत। बाय बाय।